एक एथलीट के लिए सबसे मुश्किल पार्ट इंजरी नहीं होती, सबसे मुश्किल होता है इंजरी के बाद का फेज़। हाय, दिस इज़ डे 8 ऑफ रीबिल्डिंग माई सेल्फ फ्रॉम ज़ीरो। करंट अपडेट, खुद को 50% रिकवर्ड फील कर रहा हूँ। पहले नॉर्मल वॉक में भी दर्द होता था, पूरी वॉक बस यही सोचता था कब ख़त्म होगी, और आज 1.5 किलोमीटर की वॉक भी पेन फ्री की। 30 मिनट से ज़्यादा कॉन्फिडेंटली बैठ पाता हूँ। डाइट काफ़ी इम्प्रूव्ड है, वाटर इनटेक पे पूरा ध्यान है, एक्सरसाइजेज में भी प्रोग्रेस दिख रही है। आई नो ये सब छोटे छोटे स्टेप्स हैं, पर यही छोटे स्टेप्स मुझे स्लोली सबसे बड़ा इम्पैक्ट दे रहे हैं। दैट्स इट फॉर दिस वन, सी यू इन द नेक्स्ट वन।